guys, namaste. Welcome back to my YouTube channel. So today we will be discussing about how to get groomed for an interview. So let's get started. Not only for interview for airlines, पर आप किसी भी फील्ड में इंटरव्यू देने जा रहे हो तो आपको कैसे तैयार होके कैसे ग्रूम होके जाना है, आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो मैंने अपने पास कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं ताकि मैं भूल ना जाऊँ और आप लोगों को पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन पहुँचे। First of all, your attire should be formal, so it includes formal shirt, formal skirt. अगर आप स्कर्ट पहन रहे हो तो स्टॉकिंग्स आर मैंडेटरी। स्कर्ट के अंदर स्टॉकिंग पहननी ही पहननी है और उसके साथ नीचे से हील्स शुड बी देयर। और इफ़ यू आर नॉट कंफर्टेबल देन इट्स फाइन, आप ट्राउजर्स भी पहन सकते हो शर्ट के साथ। और अगर आपके पास ब्लेजर्स है देन वेल एंड गुड, नहीं भी है तो भी इट्स फाइन। सो यस, और आपके हाथ में कोई भी एसेसरी एक्स्ट्रा नहीं होनी